5 जरूरी बातें हर किसान को जाननी चाहिए। एक सही ट्रैक्टर का चुनाव करें। जमीन के हिसाब से एचपी और ब्रांड चुनें। भारी खेतों के लिए ज्यादा एचपी वाला ट्रैक्टर बेहतर होता है। 2 रेगुलर सर्विसिंग जरूरी है। इंजन ऑयल, गियर ऑयल और एयर फिल्टर समय पर बदलें ताकि ट्रैक्टर की लाइफ लंबी हो। 3 टायर प्रेशर सही रखें। ज्यादा या कम हवा से टायर खराब होते हैं और माइलेज भी कम होता है। 4 ट्रैक्टर को छांव में रखें। धूप में लंबे समय तक खड़ा ट्रैक्टर जल्दी खराब हो सकता है। कोशिश करें कि शेड में रखें। 5 सही स्पीड पर काम करें। खेत जोतते समय ट्रैक्टर की स्पीड बहुत ज्यादा न रखें, नहीं तो इंजन पर ज्यादा लोड पड़ेगा।